उल्हासनगर कॅम्प चार सेक्शन सव्वीस से येथील आशिष अपार्टमेंट मध्ये काल रात्री घडलेल्या घटनेत वादाचे रूपांतर हाणामारीत झाले यामध्ये निखिल राजपाल यांना गंभीर दुखापत झाली असून हो त्यांना तातडीने मध्यवर्ती रुग्णालयात दाखल करण्यात आले आहे घटनेचा तपशील असा की निखिल राजपाल यांच्या वडिलांना बिल्डिंग मध्ये येण्यासाठी अडथळा झाल्याने वादाला तोंड फुटले मंगळवारी रात्री साडेनऊच्या सुमारास निखिल राजपाल यांचे वडील घरी येत असताना महेंद्र यांनी आपली गाडी इमारतीच्या गेट समोर लावली होती यामुळे गेट मधून जाण्यासाठी अडचण झाल्याने निखिल राजपाल यांच्या वडिलांनी महेंद्र यांना गाडी बाजूला मात्र महेंद्र यांनी गाडी काढण्यास नकार दिल्याने दोघांमध्ये वाद झाला हा वाद विकोपाला गेला आणि महेंद्र यांनी निखिल राजपाल यांच्या वडिलांवर शिवीगाळ केली निखिल राजपाल माहिती मिळताच तो गेट जवळ आला आणि वाद मिटवण्याचा प्रयत्न केला परंतु महेंद्र यांनी निखिल राजपाल करण्यास सुरुवात केली या दरम्यान महेंद्र यांच्या सोबत गुलशन सिंग कुरदीप सिंग आणि काका अवतार सिंग यांनी मिळून निखिल राजपाल यांच्यावर हल्ला केला त्यांनी दगड वीट आणि महेंद्र यांच्या हातातील कड्याने निखिल राजपाल यांना मारहाण केली या घटनेनंतर आरोपी घटनास्थळावरून फरार झाले निखिल राजपाल जखमी झाल्यानंतर त्यांना तातडीने उल्हासनगरच्या मध्यवर्ती रुग्णालयात उपचारासाठी नेण्यात आले दरम्यान विठ्ठलवाडी पोलीस ठाण्यात महेंद्र सिंग गुलशन सिंग गुरदीप सिंग आणि अवतार सिंग यांच्या विरोधात गुन्हा दाखल करण्यात आला असून पोलीस तपास सुरू आहे या संपूर्ण बातमीचा आढावा घेतलाय आमचे उल्हासनगरचे प्रतिनिधी कृष्णा महाले यांनी ब्युरो रिपोर्ट लोखिन वृत्तवाहिनी निखिल राजपाल छब्बीस सेक्शन में रहता हूँ प्रभु आशीष अपार्टमेंट में गुरु संगत दरबार के बाजू में और जिनके साथ झगड़ा हुआ वो फर्स्ट फ्लोर पे रहते हैं हम लोग सेकंड फ्लोर पे रहते हैं झगड़ा इस बात पे हुआ कि मम्मी मम्मी और पापा आ रहे थे और इसके बेटे बिल्डिंग के एकदम सामने ही खड़े थे तो पापा ने बोला गाड़ी हटाने के लिए तो वो गाड़ी हटा नहीं देते मैं ऊपर बैठ के काम कर रहा था अपना तो उस बात पे मच मच हो गया तो मेरे को आवाज आया तो तो मैं जैसे ही तुरंत नीचे गया तो उसके चाचा के लड़के ये वो दो तीन लड़के और भी खड़े थे तो उनको बोला कि तुम्हारा क्या काम जाए इसमें बीच में तो बोलता है मेरा चाचा का बेटा है ऐसा वैसा ही है तो वो बात पे फिर और दो तीन लोग आ गए मतलब टोटल पांच से छह लोग थे तो जैसे ही उनको मगज मारी हुआ उनको छुड़ा रहे थे बोल रहे थे मत करो ये वो तो सीधा आके पांच छह लोग मिलके सीधा एक साथ बोला मारो मारो तो एक साथ सीधा आके मारने लग गए और फिर इधर पत्थर, पत्थर से हाथ हाथ में कंगन साथन पहना था वो सरदार है है तो यहाँ पे मारा है, यहाँ पे चार पांच टाके आए और ये हाथ पे मारा इधर और ये पैर वैर पे लगा हुआ है पूरा तो गिरा गिरा के फिर मारने लग तो जैसे ही उन्होंने देखा खून वून रहा है तो फिर इधर उधर भागने लग गए सब फिर पुलिस स्टेशन में गए तो फिर ये सेंटर में जाके यहाँ पे टाके वाके लगाए मारने वाला वो उसके नाम है नीचे सरदार रहता है और उसके दो बेटे हैं सरदार का नाम है महेंद्र और उसके एक पे, पे, बड़े बेटे का नाम है गुलशन और छोटे बेटे का नाम है गुरमीत और वो जो उसका चाचा का बेटा है एक वो है बोगी नाम है उसका और उसका दूसरा एक चाचा है वो अवतार ये पांच लोग तो थे ही और भीड़ भाड़ में एक दो लोग और इनके एरिया ही वो सरदारों का है तो वो भी आके मारने लगे मतलब हम पांच लोग तो कन्फर्म पाँच पांच से सात लोग थे उन्होंने कंगन से और फाइट वाइट पत्थर वत्थर भी उठाया और यहाँ पे मारा है यहाँ पे सर पे लगा हुआ है यहाँ पे फट गया है पूरा इससे पहले उनके साथ पानी वानी के बाद पे झगड़ा हुआ ही एन सी भी किया हुआ है दो तीन बार एनसी और एनसी तो छोड़ो और मैं अर्जी भी दे के आओनवाड़ी पुलिस स्टेशन में लेकिन कुछ एक्शन नहीं हुआ है अभी पुलिस कंप्लेन के लिए वही खड़े थे तो पुलिस स्टेशन में गए तो पहले बोला मेडिकल के लिए सेंट्रल में जाओ ये जो इंजरी विंजरी हुआ है उसका पहले इलाज करो कोई कड़ी कड़ी से कड़ी कार्रवाई हुई पाँच छह लोग मिल एक छोटे से बच्चे को मेरी चौबीस साल उम्र है पाँच छे लोग मिल मारेंगे कभी कुछ हो हो जाए और मेरी बहन जाती है मेरी मम्मी जाती है घर पे अकेले बैठे रहते जब भी ऊपर नीचे जाते रहते रहते तीनों लड़के इसका बाप, दो, दोनों लड़के और इसका बाप घूर घूर के देखते रहते उ, वो इस, उसकी भी अर्जी दी हुई है पुलिस स्टेशन में कि ये लोग घूर घूर के देख रहे हैं हमारी माँ बहन को घर पे अकेले लेकिन पुलिस से कुछ एक्शन नहीं है अभी तक